अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग अनदर वीडियो ट्यूटोरियल। तो फाइनली जी स्टार्टिंग करने वाले हैं 16 HP की। अभी रिपेयर किया इसको। तो ये नोजल बोल रही है ट्रां ट्रां। धुआं तो मारे था, धुआं तो मारे मेरे धुआं मार बाहर है ना पीछे बाहर ना वो बस मोबाइल चल थी तो था। हाँ तो मैंने सो फोन है ना फोन किया तो तू है मोबाइल ये को धर ही कोई नहीं मैं नहीं मैं वगैरह क्या जी वो जाना नहीं नहीं मेरी बोल नहीं है तो इंजन भारी होने की वजह से यहाँ ज़्यादा कीड़ा ले रहा है। चलो खैर में रही मियां खैर में रही तू मरेंदा पिया बोलता है ना बोलती जी जी ये खाया उठ गई सावा। तो जी सावे ने मोबाइल में उठाया है। तो जी ऑयल पंप इसका खोलेंगे, ऑयल नहीं उठाया है, चेक करेंगे जी इसको। चाबी दे तो इधर सो फाइनली इसको ऑयल पंप में भर रहे हैं ताकि ऑयल उठा जाए। 2 लीटर में मोबाइल खोले दिल नाल पास हो ऑयल पंप जो भर चुका है, तभी इसकी बैक प्लेट को लगाते हैं। तो फाइनली ऑयल पंप टाइट हो रहा है, बैक प्लेट भी लगा दी है। करेंगे फिर से स्टार्ट। काम कर रहा है। तो फाइनल जी कैसी लगी मेरी आज की वीडियो। सब्सक्राइब करना तो यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करिए। सोलर पैनल चले हुए ये चेक करें यार, चेक करो हीटर पर पानी देना। सब्सक्राइब कर लो जी।